तो दोस्तों सबसे पहले आप ये इमेज को देखिए। ये इमेज अभी रिसेंटली ली गई है। आप इस इमेज में देख पा रहे होंगे कि जो माउंटेन रेंजेस जो है वो लॉस एंजलिस में डाउनटाउन के पीछे क्लियरली दिख रही है। एयर पॉल्यूशन और ग्लोबल वार्मिंग के कारण दोस्तों ये जो माउंटेन रेंजेस है वो पहले नहीं दिख पाती थी, अभी क्लियरली दिख रही है। तो इंडिया की बात कर लेते हैं। आप ये दो इमेजेस में देख सकते हैं कि इंडिया में जो है वो हिमालयन की रेंज, माउंटेन रेंज जो है वो दिख रही है। ये इमेज है यूपी के सहारनपुर की। यहाँ से जो है वो हिमालयन रेंज जो है वो क्लियरली अभी दिख रही है, पहले जो काफी नहीं दिख पाती थी दोस्तों। तो अब इन सब बातों से तो यही पता चलता है कि कोरोना जो है हमारी ह्यूमन मैनकाइंड के लिए एक हार्मफुल वायरस की तरह आया है, पर जो एटमॉस्फेयर है, जो एनवायरनमेंट है दोस्तों, उसके लिए कोरोना वायरस जो है वो गोल्डन अपॉर्चुनिटी लेकर भी आया है। इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूँ कोरोना कैसे एनवायरनमेंट को हेल्प कर रहा है, स्पेशली पर्टिकुलर इंडिया की बात करेंगे इस वीडियो में। नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है सोशल कर्म के और एक यूनिक इंफॉर्मेटिव वीडियो में। ये जो एक सीरीज है गुड कोरोना करके, इसके दो पार्ट है दोस्तों। ये गुड कोरोना सीरीज का फर्स्ट पार्ट है, सेकेंड पार्ट में कल अपलोड करने वाला हूँ। अगर आप वीडियो बाद में देख रहे हैं तो आप दोनों पार्ट साथ में भी देख सकते हैं। तो आपको अगर ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर देना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना दोस्तों। तो चलिए चलते हैं इस इंटरेस्टिंग जर्नी पर। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको जो विजुअलाइजेशंस बताने वाला हूँ, जो डेटाबेस बताने वाला हूँ, वो नासा द्वारा सैटेलाइट से खींचा गया है। लॉकडाउन से पहले और लॉकडाउन के बाद पॉल्यूशन का और ग्लोबल वार्मिंग का हमारे इंडिया पे क्या असर पड़ा, वो सब मैं आपको इस वीडियो में समझाने वाला हूँ। तो दोस्तों ये वीडियो बहुत ही इंफॉर्मेटिव होने वाली है, इस वीडियो को पूरा देखिएगा। चलिए चलते हैं वीडियो की तरफ। तो इंडिया का पॉल्यूशन का डेटाबेस बताने से पहले मैं आपको बता देता हूँ व्हाट इज पॉल्यूशन। एक्चुअली पॉल्यूशन होता क्या है, तो मैं आपको बता दूं पॉल्यूशन में कुछ नहीं होता, छोटे छोटे डस्ट पार्टिकल्स होते हैं, बैक्टीरियल पार्टिकल्स होते हैं, उनकी जो गैदरिंग होती है दोस्तों, उससे पॉल्यूशन क्रिएट होता है। आप इस इमेज में देख पा रहे होंगे, ये जो इमेज है दोस्तों, इसमें आप देख पा रहे होंगे कि ह्यूमन हेयर है। ब्लैक कलर का जो ह्यूमन हेयर है उसमें जो ब्लू कलर के डॉट्स है दोस्तों, वो PM10 के पार्टिकल्स है, मतलब ये भी एक पॉल्यूटेंट डस्ट पार्टिकल्स है। उससे भी अंदर आप देख रहे होंगे पिंक कलर के जो पार्टिकल्स है PM2.5, ये जो एक्चुअली इसकी हम बात करने वाले हैं वीडियो में आगे। आप देख सकते हैं कि सैंड के पार्टिकल्स भी पड़े हैं, और एक ह्यूमन हेयर के कंपैरिजन में ये जो पार्टिकल्स है दोस्तों वो कितने छोटे होते हैं। तो अब दोस्तों मैं आशा करता हूं कि आपको पॉल्यूशन के बारे में पता चल गया होगा। अब मैं आपको PM2.5 के इंडिया का ग्राफ बताने वाला हूं। तो आप देख सकते हैं ये है PM2.5 का इंडिया का ग्राफ। आप देख सकते हैं ये PM2.5 नाइट्रेट जो है वो इंडिया में सबसे ज्यादा पाई जाती है। जनवरी में इसका प्रोपोर्शन कितना ज्यादा था आप देख सकते हैं। फरवरी आते आते दोस्तों इसका प्रोपोर्शन थोड़ा थोड़ा कम होता गया लॉकडाउन के कारण, और थोड़ी पब्लिक गैदरिंग कम होने लगी उसके कारण। फिर आप देख सकते हैं मार्च में थोड़े दिन के लिए लॉकडाउन रहा था दोस्तों, उसके कारण जो है वो काफी कम हो गया था PM2.5 नाइट्रेट का जो प्रभाव है, एक तरह से कह सकते हैं इंडिया में। तो PM2.5 नाइट्रेट का जो है हमारे इंडिया के पॉल्यूशन में काफी ज्यादा हिस्सा होता है। साथ ही साथ हमारे इंडियन पॉल्यूशन में नाइट्रोजन डाइऑक्साइड, सल्फर डाइऑक्साइड की भी सबसे ज्यादा मात्रा में पाया जा सकता है। तो मैं आपको दोनों के ग्राफ बताने वाला हूँ। सबसे पहले हम देख लेते हैं नाइट्रोजन डाइऑक्साइड का ग्राफ। आप ये देख सकते हैं, ये ग्राफ जो है वो नाइट्रोजन डाइऑक्साइड का है। आप देख सकते हैं ये पहली जो इमेज है वो 2017 में खींची गई थी, और दूसरी जो इमेज है दोस्तों वो अभी 2020 अप्रैल में खींची गई है। आप देख सकते हैं दोनों में डिफरेंस। नाइट्रोजन डाइऑक्साइड का जो है वो मेनली प्रभाव ईस्टर्न इंडिया में सबसे ज्यादा पड़ रहा है। इसका कारण यही है कि वहां पे इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन ज्यादा होता है, मतलब इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करने वाली कंपनीज, इंडस्ट्रीज वहां पे ज्यादा है दोस्तों। इसके कारण जो है नाइट्रोजन का एमिशन होता है, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड का। तो नाइट्रोजन डाइऑक्साइड के बाद आप बात कर लेते हैं सल्फर डाइऑक्साइड की। ये जो ग्राफ है वो सल्फर डाइऑक्साइड का है। आप देख सकते हैं कि ये इसका भी प्रभाव है वो सबसे ज्यादा ईस्ट इंडिया के बाजू ज्यादा है दोस्तों। इसका कारण यही है कि इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होती है, इससे जो है नाइट्रोजन डाइऑक्साइड और सल्फर डाइऑक्साइड दोनों एमिट होते हैं। इसके कारण से हमारे इंडिया की एयर जो है उनको ये दोनों गैस जो है वो ज्यादा तरीके से हार्मफुल करते हैं दोस्तों। तो ये तो थे सिर्फ इंडिया के स्टैटिस्टिक्स, पर मैं आपको बता दूं कि कोरोना के कारण, कोरोना लॉकडाउन के कारण कहीं ना कहीं सभी कंट्रियों ने जो है कोरोना लॉकडाउन का पालन किया था। इससे जो है वो काफी सारे एनवायरनमेंट को हेल्प मिली है। काफी सारे एयर पॉल्यूशन जो है, एयर पॉल्यूटेंट्स जो है दोस्तों, जो हमारे एटमॉस्फेयर में पहले पाए जाते थे वो अभी नहीं पाए जाते। इसका जो मेन कारण है वो कोरोना ही है। एक तरह से कोरोना हमारी मदद ही कर रहा है और एक तरह से हमें हार्म भी कर रहा है। मतलब हमारा एनवायरनमेंट जो है, एटमॉस्फेयर जो है दोस्तों, उसका सबसे ज्यादा फायदा हुआ है इस कोरोना पेंडेमिक के दौरान। तो अब पॉल्यूशन की बात करने के बाद अब बात कर लेते हैं ओजोन लेयर के बारे में। पर उसके पहले आपको अगर यहाँ तक का वीडियो अच्छा लगा हो, मैंने आपको जो पहले इन्फॉर्मेशन दी वो अच्छी लगी हो, तो मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मैं ऐसे यूनिक इन्फॉर्मेटिव वीडियो बनाते रहता हूँ, आप मेरे चैनल में जाके देख सकते हैं। साथ ही साथ इस वीडियो को लाइक भी कर दीजिए। तो चलिए आगे बढ़ते हैं वीडियो में। तो अब ओजोन लेयर जो है वो स्ट्रेटोस्फीयर में पाई जाती है, मतलब हमारे अर्थ जो है, धरती जो है, वहां से 10 से 50 किलोमीटर के बीच की रेंज में ओजोन लेयर पाई जाती है दोस्तों। ये जो लेयर है वो एक तरह से हमारी सनस्क्रीन का काम करती है, मतलब सन
सन के द्वारा जो अल्ट्रावायलेट रेज आते हैं, जो हार्मफुल रेज आते हैं, जो हमारी ह्यूमंस और हमारे एनिमल्स के लिए हार्मफुल है दोस्तों, उसको बचाती है ओजोन लेयर और एक तरह से हमें उनसे प्रोटेक्ट करने का काम करती है। पर दोस्तों कुछ सालों से पॉल्यूशन बढ़ने के कारण, ग्लोबल वार्मिंग बढ़ने के कारण जो है वो कार्बन की मात्रा ओजोन लेयर के पास बहुत सारी बढ़ गई थी। CFCs, HCFCs के कारण दोस्तों ये जो ओजोन लेयर है वहाँ पे होल पड़ गया था दोस्तों, मतलब एक तरह से जो है वो प्रोटेक्ट करती थी ओजोन लेयर, वो अभी हमें इतनी अच्छी तरह से नहीं कर पाती थी। पर एक पॉजिटिव बात ये है कि कोरोना लॉकडाउन के कारण ओजोन लेयर का जो वो होल था वो धीरे धीरे जो है वो ठीक हो रहा है। आप इस इमेज में देख पा रहे हैं, ये जो ग्राफ है एक तरह से, इसमें आप देख पा रहे होंगे कि पहले जो ओजोन लेयर का होल था वो ब्लू कलर का, वो कैसा था, और अभी जो कोरोना लॉकडाउन के कारण जो वो कितनी अच्छी तरह से दोस्तों वो ठीक हो रहा है। तो दोस्तों ये जो वीडियो था वो मेनली बेस्ड था एयर पॉल्यूशन के ऊपर हमारे इंडिया पे और ओजोन लेयर के ऊपर। पर कल जो पार्ट 2 आने वाला है वो वाटर पॉल्यूशन के बारे में, उसमें बात करने वाला हूँ, और एनिमल्स को हेल्प क्या हुई कोरोना से उसके बारे में भी मैं बात करने वाला हूँ। तो दोस्तों आपको अगर यहाँ तक का वीडियो अच्छा लगा हो, जो इन्फॉर्मेशन दी मैंने अच्छी लगी हो, तो मैं चाहता हूँ कि आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर कर दीजिए। इंडिया में ऐसा वीडियो किसी ने नहीं बनाया दोस्तों, तो आपको ये अच्छा लगा तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर कर दीजिए, अपने फैमिली और फ्रेंड्स को भी शेयर कर दीजिए, उनको भी पता चले कि कोरोना ने जो है वो कितनी हेल्प की है एनवायरमेंट की। तो दोस्तों साथ ही साथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए अगर आप इस चैनल पे नए हैं, और मेरी वीडियो को लाइक किए बिना तो बिल्कुल मत जाना। तो मिलते हैं सोशल कर्म के और एक यूनिक इन्फॉर्मेटिव वीडियो में।